यहाँ पे ये लड़का इस लड़की को अपने बाहों में उठा लेता है, जिसे देखकर ये लड़की बहुत ही खुश हो जाती है। लड़की को अपने बाहों में उठाने के बाद ये लड़का भी खुश हो जाता है। फिर अगले दिन ये लड़की आती है तो ये लड़का अपने कंधों को उठा लेता है और इस लड़की को अपने कंधों को उठाकर पुशअप मारने लगता है। लड़के को ऐसा करते हुए देखकर ये लड़की बहुत ही खुश हो जाती है। लेकिन फिर इस लड़के के साथ आगे जो होता है उसे देखने के बाद आप भी हैरान हो जाओगे। लेकिन उसे देखने से पहले आप ए और बी में किसे चुनोगे? ए को चुनेंगे, वीडियो को लाइक करें। जो लोग बी को चुनेंगे कमेंट में बताएं। पुशअप मारने के बाद इस लड़के का हाथ बहुत ही दर्द होने लगता है।